आज की इस वीडियो में हम आपको क्यूब को सरल तरीके से सॉल्व करना सिखाऊंगा। अगर आपको वाकई में क्यूब सॉल्यूशन सीखना है तो वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखिए। क्यूब सॉल्यूशन सीखने से पहले कुछ बातें आपको जान लेना चाहिए। नंबर 1, क्यूब में 3 तरह के पीस होते हैं, सेंटर पीस, कॉर्नर पीस और एज पीस। नंबर 2, सेंटर पीस का रंग बदलता नहीं है, इसीलिए सेंटर पीस जिस रंग का रहता है उसके चारों तरफ वही रंग लाना रहता है। नंबर 3, किसी निश्चित रंग चुनें और उसको हमेशा ऊपर रखें, अन्यथा आप कंफ्यूज हो सकते हैं। नंबर 4, क्यूब को 3 लेयर में सॉल्व किया जाएगा, पहला लेयर, दूसरा लेयर और तीसरा लेयर। नंबर 6, क्यूब के दिशा को समझने के लिए R, L, U, D, F और B का प्रयोग करेंगे। R से राइट अर्थात दाहिना, L से लेफ्ट अर्थात बायना, U से अप अर्थात ऊपर, D से डाउन अर्थात नीचे, F से फ्रंट अर्थात सामने, B से बैक अर्थात पीछे। नंबर 7, क्यूब के घुमाव को समझने के लिए प्लस और माइनस का प्रयोग करेंगे। प्लस यानी दाहिना ओर एवं माइनस यानी बायना ओर। नंबर 8, पूरे क्यूब को 7 स्टेप में सॉल्व करना है। अगर आप क्यूब सॉल्यूशन हमेशा के लिए सीखना चाहते हैं तो एक दिन में एक ही ई स्टेप पर ज़्यादा फोकस करें। नंबर 9, हम क्यूब सॉल्व करने के लिए फार्मूला का प्रयोग करेंगे। आपको जब तक पैटर्न समझ में नहीं आ जाता तब तक आप फार्मूला को याद करके क्यूब सॉल्व कर सकते हैं। हालांकि क्यूब के पहला लेयर और दूसरा लेयर को बिना फार्मूला के भी समझा और सॉल्व किया जा सकता है, लेकिन अगर आप क्यूब सॉल्यूशन में एकदम जीरो है तो यह वीडियो खासकर आपके लिए है। मैं क्यूब पर एक ही वीडियो बनाना चाहता हूं, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना क्यूब सॉल्यूशन को बारीकी से समझाया जाए ताकि हर किसी को क्यूब आसान लगे। इसलिए हमने पहला लेयर और दूसरा लेयर के सिचुएशन को भी हल करने के लिए फार्मूला का प्रयोग किया है। मैं आपसे यही कहूंगा कि आप पहला लेयर और दूसरा लेयर के फार्मूला को याद करने के बजाय शुरू से ही पैटर्न को समझने की कोशिश कीजिए। पहला स्टेप, प्लस बनाना। सबसे पहले हमें एक पर्टिकुलर रंग का सेंटर पीस चुनना है। सेंटर पीस के चारों दिशाओं में उसी रंग का एज पीस लाना है जो पहला लेयर और दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मैच करता हो। प्लस बनाने का सरल तरीका यही है कि निर्धारित रंग वाले एज पीस को ढूंढकर तीसरा लेयर के तल में लाना है। फिर एज पीस के सामने भाग में जो रंग है उसी रंग के दूसरे लेयर के सेंटर पीस से मिलाना है और फिर इस फार्मूला F++ को अप्लाई करना है, अर्थात सामने भाग को दाईना की और 2 बार घुमाना है। प्लस बनाने के लिए मुख्य काम एज पीस को नीचे तल में लाना रहता है। प्लस बनाने के दौरान 4 तरह के सिचुएशन आते हैं। पहला सिचुएशन, अगर एज पीस का निर्धारित रंग पहला लेयर के ऊपर में हो तो फार्मूला F++ को अप्लाई करें, इसे एज पीस का निर्धारित रंग नीचे आ जाएगा। फिर एज पीस के सामने में जो रंग है उसी रंग वाले दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाए, फिर दोबारा उसी फार्मूला F++ को अप्लाई करें। एग्जाम्पल, उदाहरण। दूसरा सिचुएशन, अगर एज पीस पहला लेयर में है और निर्धारित रंग वाला परत सामने में हो तो इसके अंतर्गत भी 2 सिचुएशन आते हैं। सिचुएशन ए, अगर राइट साइड यानी दाया साइड में कोई एज पीस मिला हुआ ना हो तो फार्मूला F+R- को अप्लाई करें। इससे एज पीस तीसरा लेयर में और निर्धारित रंग तल में आ जाएगा। फिर उसी तरह एज पीस के सामने वाले रंग को दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाकर फार्मूला F+F+ को अप्लाई करें। एग्जाम्पल, उदाहरण।
सिचुएशन बी, अगर दाया साइड कोई एज पीस मिला हुआ है तो फार्मूला F प्लस आर माइनस डी माइनस आर प्लस को अप्लाई करें। इससे एज पीस नीचे भी आ जाएगा और मिला हुआ एज पीस भी दोबारा सही हो जाएगा। तो इस तरह एज पीस को नीचे लाने के बाद पहले बार की तरह एज पीस के सामने वाला रंग को दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाकर फॉर्मूला F प्लस को अप्लाई करें। एग्जाम्पल, उदाहरण। तीसरा सिचुएशन, अगर एज पीस दूसरा लेयर में हो तो इसके अंतर्गत 4 तरह के सिचुएशन आते हैं। सिचुएशन ए, अगर एज पीस दूसरा लेयर के दाहिना साइड में हो और पहला लेयर में कोई भी एज पीस पहले से मिला हुआ ना हो तो फार्मूला आर माइनस को अप्लाई करें। इससे एज पीस तीसरा लेयर में आ जाएगा। फिर हर बार की तरह एज पीस के सामने वाला रंग को दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाए, फिर फार्मूला F प्लस को अप्लाई करें। एग्जाम्पल, उदाहरण। सिचुएशन बी, अगर एज पीस दूसरा लेयर के दाहिना साइड में हो लेकिन पहला लेयर के दाया साइड में पहले से एज पीस मिला हुआ हो तो फार्मूला आर माइनस डी माइनस आर प्लस को अप्लाई करें। एज पीस नीचे आने के बाद एज पीस के सामने वाला रंग को दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाकर फार्मूला F प्लस को अप्लाई करें। एग्जाम्पल, उदाहरण। सिचुएशन सी, अगर एज पीस दूसरा लेयर के बाया साइड में हो और अगर पहला लेयर में दाया साइड की और कोई भी एज पीस मिला हुआ ना हो तो फार्मूला L प्लस को अप्लाई करें, यानी बाया साइड वाला परत को अपनी ओर घुमाएं। एज पीस को नीचे लाने के बाद रंग मिलाकर फार्मूला F प्लस को अप्लाई करें। एग्जाम्पल, उदाहरण।
सिचुएशन डी, अगर एज पीस दूसरा लेयर के बाया साइड में हो लेकिन पहला लेयर के बाया साइड में एज पीस पहले से मिला हुआ हो तो फार्मूला एल प्लस डी प्लस एल माइनस को अप्लाई करें। इस तरह एज पीस को नीचे लाने के बाद रंग मिलाकर फार्मूला एफ प्लस को अप्लाई करें। एग्जाम्पल, उदाहरण। चौथा सिचुएशन, अगर एज पीस तीसरा लेयर में हो और उसका निर्धारित रंग सामने में हो तो इसके अंतर्गत दो सिचुएशन आते हैं। सिचुएशन ए, अगर एज पीस तीसरा लेयर में हो और पहला लेयर के दाएं साइड कोई भी एज पीस मिला हुआ ना हो तो फार्मूला एफ माइनस आर माइनस को अप्लाई करें। इससे एज पीस का निर्धारित रंग नीचे तल में आ जाएगा। फिर हर बार की तरह एज पीस के सामने वाला रंग को दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाकर फार्मूला एफ प्लस को अप्लाई करें। एग्जाम्पल, उदाहरण। सिचुएशन बी, अगर एज पीस तीसरा लेयर में हो लेकिन पहला लेयर के दाया साइड में एज पीस पहले से मिला हुआ हो तो फार्मूला एफ माइनस आर माइनस यू माइनस को अप्लाई करें। निर्धारित रंग नीचे तल में आने के बाद एज पीस के सामने वाला रंग को दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाकर फार्मूला एफ प्लस को अप्लाई करें। एग्जाम्पल, उदाहरण। दूसरा स्टेप, कॉर्नर पीस को मिलाना। कॉर्नर पीस को मिलाने के लिए कॉर्नर पीस को पहले तीसरा लेयर में लाना होता है। कॉर्नर पीस को मिलाने के दौरान दो तरह के सिचुएशन आते हैं। पहला सिचुएशन, अगर कॉर्नर पीस का निर्धारित रंग ऊपर है तो इसके अंतर्गत भी दो तरह के सिचुएशन आते हैं। सिचुएशन ए, अगर सेंटर पीस का निर्धारित रंग बाया साइड हो तो फार्मूला एल प्लस डी प्लस एल माइनस को अप्लाई करें। इससे कॉर्नर पीस नीचे तीसरा लेयर में आ जाएगा। कॉर्नर पीस में तीन तरह के रंग होंगे, एक निर्धारित रंग और दो अन्य रंग होंगे। निर्धारित रंग ऊपर में होना चाहिए। निर्धारित रंग के बगल में जो रंग है उसी रंग वाले दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाएं। फिर मिलाने के बाद निर्धारित रंग को अपने सामने दाएं या बाएं साइड में रखें। अगर बाएं साइड में हो तो फार्मूला डी प्लस डी माइनस एल माइनस को अप्लाई करें और अगर निर्धारित रंग दाएं साइड हो तो फार्मूला
डी माइनस आर माइनस डी प्लस आर प्लस को अप्लाई करें। एग्जाम्पल उदाहरण। सिचुएशन बी, अगर कॉर्नर पीस का निर्धारित रंग ऊपर दाहिना साइड हो तो फार्मूला आर माइनस डी माइनस आर प्लस को अप्लाई करें। इससे कॉर्नर पीस तीसरा लेयर में आ जाएगा। फिर पहले बार की तरह निर्धारित रंग के बगल वाले रंग को दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाए। फिर अगर निर्धारित रंग बाया साइड है तो फॉर्मूला डी प्लस एल प्लस डी माइनस एल माइनस को अप्लाई करें, और अगर निर्धारित रंग दाया साइड है तो फार्मूला डी माइनस डी प्लस आर प्लस को अप्लाई करें। एग्जाम्पल उदाहरण। दूसरा सिचुएशन, अगर कॉर्नर पीस का निर्धारित रंग पहले लेयर के सामने हो तो इसके अंतर्गत दो सिचुएशन आते हैं। सिचुएशन ए, अगर निर्धारित रंग सामने बाया साइड में हो तो फार्मूला एफ माइनस डी माइनस एफ प्लस को अप्लाई करें। इससे कॉर्नर पीस तीसरा लेयर में आ जाएगा। फिर पिछली बार की तरह निर्धारित रंग के बगल वाले रंग को दूसरे लेयर के सेंटर पीस से मिलाएं। फिर अगर निर्धारित रंग बाया साइड हो तो फार्मूला डी प्लस डी माइनस एल माइनस को अप्लाई करें, और अगर निर्धारित रंग दाएं साइड हो तो फार्मूला डी माइनस डी प्लस आर प्लस को अप्लाई करें। एग्जाम्पल उदाहरण।
सिचुएशन बी, अगर कॉर्नर पीस का निर्धारित रंग सामने दाया साइड हो तो फार्मूला F प्लस D माइनस F माइनस को अप्लाई करें। इससे कॉर्नर पीस तीसरा लेयर में आ जाएगा। फिर पिछली बार की तरह निर्धारित रंग के बगल वाले रंग को दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाए। फिर अगर निर्धारित रंग बाया साइड हो तो फार्मूला D प्लस D माइनस L माइनस को अप्लाई करें, और अगर निर्धारित रंग दाएं साइड हो तो फार्मूला D माइनस D प्लस R प्लस को अप्लाई करें। एग्जाम्पल, उदाहरण। कॉर्नर पीस को मिलाने के दौरान एक और तरह का सिचुएशन आता है। अगर कॉर्नर पीस तीसरा लेयर में हो और उसका निर्धारित रंग तल में हो तो कॉर्नर पीस को जहां पहले लेयर में कॉर्नर पीस नहीं मिला हुआ हो उसके नीचे सीध में रखना है। फिर निर्धारित रंग को दाहिना साइड रखकर फार्मूला R माइनस D माइनस R प्लस को अप्लाई करें। इससे कॉर्नर पीस का निर्धारित रंग तीसरा लेयर के सामने आ जाएगा। फिर हर बार की तरह निर्धारित रंग के बगल वाले रंग को दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाए। फिर अगर कॉर्नर पीस दाएं साइड हो तो फार्मूला D माइनस D प्लस R प्लस को अप्लाई करें, और अगर कॉर्नर पीस बाएं साइड हो तो फार्मूला D प्लस D माइनस L माइनस को अप्लाई करें। तीसरा स्टेप, दूसरा लेयर को मिलाना। दूसरा लेयर को मिलाने के लिए दूसरा लेयर के साइड वाले एज पीस को मिलाना होता है। दूसरा लेयर को मिलाने के दौरान तीन तरह के सिचुएशन आते हैं। पहला सिचुएशन, अगर एज पीस तीसरा लेयर में हो, इसके लिए तीसरा लेयर में एक ऐसा एज पीस खोजें जो तीसरा लेयर के सेंटर पीस से ना मिलता हो। फिर एज पीस के सामने ऊपर वाले रंग को दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाए। फिर एज पीस के नीचे में जो रंग है उसी रंग का दूसरा लेयर में सेंटर पीस दाएं या बाएं साइड में होगा। अगर उसके रंग का सेंटर पीस दाया साइड हो तो फार्मूला D माइनस D प्लस R प्लस D प्लस F प्लस D माइनस F माइनस को अप्लाई करें। अगर उस रंग का सेंटर पीस बाया साइड हो तो फार्मूला D प्लस D माइनस L माइनस D माइनस F माइनस D प्लस F प्लस को अप्लाई करें। दूसरा सिचुएशन, अगर एज पीस दूसरा लेयर के दाया साइड में हो तो उसको नीचे तीसरा लेयर में लाने के लिए फार्मूला R माइनस D प्लस D प्लस F प्लस B माइनस F माइनस को अप्लाई करें। एज पीस को नीचे लाने के बाद पिछली बार की तरह सामने वाला रंग को दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाए और नीचे तल वाला रंग का सेंटर पीस अगर बाया साइड हो तो फार्मूला D प्लस D माइनस L माइनस D माइनस F माइनस D प्लस F प्लस को अप्लाई करें, और अगर उस रंग का सेंटर पीस दाया साइड हो तो फार्मूला D माइनस D प्लस R प्लस D प्लस F प्लस D माइनस F माइनस को अप्लाई करें। तीसरा सिचुएशन,
अगर एज पीस बाया साइड हो तो फॉर्मूला L प्लस डी माइनस L माइनस डी माइनस F माइनस डी प्लस F प्लस को अप्लाई करें। इससे एज पीस तीसरा लेयर में आ जाएगा। फिर पिछली बार की तरह एज पीस का सामने वाला रंग को दूसरा लेयर के सेंटर पीस से मिलाए और नीचे वाले रंग का सेंटर पीस अगर बाया साइड हो तो फार्मूला D प्लस L प्लस डी माइनस L माइनस डी माइनस F माइनस डी प्लस F प्लस को अप्लाई करें। और अगर दाएं साइड हो तो फार्मूला D माइनस D प्लस R प्लस D प्लस F प्लस D माइनस F माइनस को अप्लाई करें। एग्जाम्पल, उदाहरण। चौथा स्टेप, तीसरा लेयर का प्लस बनाना। तीसरा लेयर में प्लस बनाने के लिए क्यूब को उल्टा कर ले। प्लस बनाने के लिए सेंटर पीस जिस रंग का है उसी रंग का एज पीस उसके चारों दिशाओं में लाना है। प्लस बनाने के दौरान 3 तरह के सिचुएशन आते हैं। पहला सिचुएशन, अगर तीसरा लेयर में केवल सेंटर पीस हो तो फार्मूला F प्लस R प्लस U प्लस R माइनस U माइनस F माइनस को अप्लाई करें। इससे आप दूसरा सिचुएशन में पहुंच जाते हैं। दूसरा सिचुएशन, अगर अगल बगल के 2 एज पीस पहले से मिला हुआ हो तो एज पीस को सामने और दाएं में रखकर वही फार्मूला F प्लस R प्लस U प्लस R माइनस U माइनस F माइनस को अप्लाई करें। इससे आप तीसरा सिचुएशन में पहुंच जाते हैं। तीसरा सिचुएशन, अगर सेंटर पीस के अगल बगल एज पीस मिला हुआ हो तो एज पीस को दाएं और बाएं में रखकर वही फार्मूला F प्लस R प्लस U प्लस R माइनस U माइनस F माइनस को अप्लाई करें, जिसे फाइनली आपका प्लस बन जाता है। एग्जाम्पल, उदाहरण। पांचवा स्टेप, चारों एज पीस को चारों सेंटर पीस से मिलाना। इसमें 2 तरह के सिचुएशन आते हैं। पहला सिचुएशन, अगर अगल बगल वाला एज पीस मिला हो तो उन 2 पीस को बाएं और पीछे रखकर फार्मूला R प्लस U माइनस R माइनस U माइनस R प्लस U माइनस R माइनस U माइनस को अप्लाई करें।
इससे चारों एज पीस चारों सेंटर पीस से मिल जाएंगे। दूसरा सिचुएशन, अगर आगे पीछे वाला एज पीस मिल रहा हो तो फार्मूला आर प्लस यू माइनस आर माइनस यू माइनस आर प्लस यू माइनस आर माइनस यू माइनस को अप्लाई करें। इससे आप पहले सिचुएशन में आ जाते हैं। फिर एज पीस को बाएं और पीछे रखकर वही फार्मूला आर प्लस यू माइनस आर माइनस यू माइनस आर प्लस यू माइनस आर माइनस यू माइनस को अप्लाई करते ही चारों एज पीस चारों कॉर्नर पीस से मिल जाएंगे। एग्जाम्पल, उदाहरण। छठवां स्टेप, कॉर्नर पीस को सही जगह में लाना। कॉर्नर पीस को सेंटर में लाने के दौरान दो तरह के सिचुएशन आते हैं। पहले सिचुएशन, अगर कोई एक कॉर्नर पीस सेंटर में हो तो कॉर्नर पीस को दाएं कोना में रखकर फार्मूला L माइनस यू प्लस आर प्लस यू माइनस एल प्लस यू प्लस आर माइनस यू माइनस को अप्लाई करें। इस फार्मूला से ऊपर दाएं कोण में रखा हुआ पीस को छोड़कर बाकी तीनों पीस एक एक स्टेप दाएं ओर बढ़ते हैं। अगर एक बार में सारे कॉर्नर पीस सही जगह में नहीं आते हैं तो दोबारा इस फार्मूला को अप्लाई करें। दूसरा सिचुएशन, अगर कोई भी कॉर्नर पीस सेंटर में ना हो तो वही फार्मूला L माइनस यू प्लस आर प्लस यू माइनस एल प्लस यू प्लस आर माइनस यू माइनस को अप्लाई करें। अगर इस फार्मूला को एक बार अप्लाई करने से कोई कॉर्नर पीस सेंटर में नहीं आता हो तो इस फार्मूला को दोबारा अप्लाई करें। कॉर्नर पीस सेंटर में आ जाने पर कॉर्नर पीस को ऊपर दाहिना साइड में रखें। फिर दोबारा इसी फार्मूला L माइनस यू प्लस आर प्लस यू माइनस एल प्लस यू प्लस आर माइनस यू माइनस को एक या दो बार अप्लाई करें, जिससे चारों कॉर्नर पीस सेंटर में आ जाएंगे। एग्जाम्पल, उदाहरण।
सातवां स्टेप, तीसरा लेयर के चारों कॉर्नर पीस को रंग सहित मिलाना। सातवां स्टेप क्यूब सॉल्यूशन का सबसे आखिरी स्टेप है। इसके दौरान 3 तरह के सिचुएशन आते हैं। पहला सिचुएशन, अगर तीसरा लेयर में कोई भी कॉर्नर पीस मिला हुआ ना हो तो फॉर्मूला R-D-R+D+ को तब तक अप्लाई करते रहें जब तक कॉर्नर पीस मिल नहीं जाता। कॉर्नर पीस मिल जाने पर क्यूब को जैसा पकड़े हैं वैसा ही पकड़े रहकर फार्मूला U+ को अप्लाई करें, अर्थात ऊपरी परत को दाएं और एक बार घुमाएं। फिर दोबारा इसी फॉर्मूला R-D-R+D+ को तब तक अप्लाई करते रहे जब तक कॉर्नर पीस का रंग मिल नहीं जाता। फिर इस तरह करके चारों कॉर्नर पीस को मिलाना है। दूसरा सिचुएशन, अगर पहले से 1 या 2 कॉर्नर पीस मिला हुआ हो तो 1 या दोनों कॉर्नर पीस को बाएं साइड में रखें और वही फार्मूला R-D-R+D+ को तब तक अप्लाई करते रहें जब तक कॉर्नर पीस का रंग मिल नहीं जाता। फिर पिछली बार की तरह मिल जाने पर U+ को अप्लाई करें, यानी ऊपर की परत को एक बार दाएं और घुमाएं। फिर दोबारा इसी तरह करके चारों कॉर्नर पीस को मिलाएं। चारों कॉर्नर पीस को मिलाते ही फाइनली क्यूब सॉल्व हो जाता है। मुझे उम्मीद है इस वीडियो से आपको क्यूब सॉल्यूशन कई हद तक समझ में आ गया होगा, और अगर कहीं आपको समझ में नहीं आया हो तो दोबारा से इस वीडियो को स्लो मोशन करके देखें, क्योंकि इस वीडियो में हमने ऐसे एक भी सिचुएशन को मिस नहीं किया है जो आपको क्यूब एक्सपर्ट बनने ना दे। तो वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।